एबे एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार सृष्टि है लघुचाप, दशहरारे झड़ वर्षा संभावना। तेबे आगक केउ जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेबो, केउ केउ जिले में यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वरु वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा रे शेयर करंतु। आपण माने जदि हम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे ही सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार बंगोपसागर रे सृष्टि होइथिबा लघुचाप क्रमशः घूर्णीभूत हेबारे लागिछि। तेबे आसंता 23 तारिख बेलकु यह अधिक घूर्णीभूत होई अवपातर रूप नेब। तेबे दशहरा बेलकु झड़ तोफान सह प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछि बोली आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षरु कुहा जाइछि। तेबे उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछि। पुरी, खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, बालेश्वर, भद्रक, केन्दुझर, अनुगुल, ढेंकानाल, गंजाम एवं गजपति रे वर्षा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग केन्द्र। घंटा प्रति 50 रु 60 किलोमीटर बेगरे पवन बही पारे। एणु आजिठू मत्स्यजीवी को समुद्र मना करा जाइछि। सिस्टम उपरे पाणीपाग विभाग स्वतंत्र नजर रखिछि। आसंता 23 तारिख मध्यरे यह अवपातरे परिणत होई पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो बोली पूर्वानुमान करा जाउछि। तेबे अवपातटी केंद्रीय बंगोपसागररु रिभर्स करी ओडिशा उपकूल रे समांतराल भावरे पश्चिम बंग किंबा बांग्लादेश उपकूल अतिक्रम करिबार यथेष्ट संभावना रही। जदि ताहा हुए 24 तारिख रे कटक और भुवनेश्वर सांगकू उपकूल ओडिशार सबु जिले में वर्षा हेबो। तेबे 25 तारिख रे वर्षार परिमाण एवं विस्तृति बढ़िबो। लघुचाप एबे ओडिशा ठारू पाखापाखि 1000 किलोमीटर दूर रे थिबारु ओडिशा रे पाग सुखिला रहिछि। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउ जिल्लारो देखुचंती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ताहा कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।